إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتتعتأ فيه وهو عليه شاق له أجران رواه مسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين ہم لوگ پھر قرآن کی کلاسز اللہ کی کتاب کی کلاسز اللہ کی کتاب کو سیکھنے کے لیے دوبارہ اللہ کی رحمت سے جمع ہوئے. یہ صرف اللہ کا فضل اور اس کی رحمت ہے جو اس نے ہمارے اوپر فرمایا ہے. آپ کے سامنے میں نے ایک آیہ مبارکہ قرآن سے تلاوت کی ہے جو کہ سورۃ القمر میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمائی, اور یہ سورۃ القمر میں آیا بار بار آئی ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, اللہ کا فرمان, یقیناً ہم نے آسان کر دیا ہے قرآن کو, تو کیا کوئی ہے جو نصیحت حاصل کرے, کیا کوئی ہے جو یاد دہانی حاصل کرے. ذکر کا معنی یاد دہانی بھی ہے, نصیحت بھی ہے اور یاد کرنا بھی ہے. اور ایک بات بالکل واضح کہ قرآن معجزانہ طور پر اس کا یاد کرنا اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے آسان بنا دیا. یہ معجزہ ہے قرآن کا کہ ایک بچہ جس کی عمر 8-10 سال ہوتی ہے وہ پورے قرآن کا حافظ ہوتا ہے, اور سبحان اللہ اس کو بہترین طریقے سے وہ پڑھتا ہے. ایسا معاملہ کسی بھی دنیاوی کتاب کے ساتھ نہیں. قرآن سے ریلیٹڈ جو بھی علم ہے, قرآن سے ریلیٹڈ جو بھی علم ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے بہت آسان کر دیا ہے. تو یہ بات ہمیں جان لینی چاہیے کہ ہم انشاءاللہ جو بھی یہاں پہ علم حاصل کریں گے, تجوید کا ہو یا گرامر کا ہو, یہ بہت آسان ہے. آپ دیکھیے گا انشاءاللہ آپ کو محسوس ہوگا کہ دنیاوی علوم کی طرح کچھ بھی مشکل نہیں ہے, اس میں بہت ہی آسان علم ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو آسان کر دیا. تو ہمیں یہ بات جان لینی ہے ان کلاسز میں کہ جو ہم پڑھیں گے ہے بہت آسان, ہمیں تھوڑی سی توجہ کرنی ہوگی, تھوڑی سی سیریسنس, تھوڑی سی توجہ آپ سے چاہیے تو انشاءاللہ یہ بہت آسان ہو جائے گا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم اس کو ان کلاسز کو ٹیکن فار گرانٹیڈ لے کر اور توجہ نہ دیں اور پھر بولیں جی ہمیں تو سمجھ نہیں آئے تو بہت مشکل ہے. ایسا نہیں, ہم نے اپنی انٹروڈکٹری کلاس میں بھی دیکھا تھا کہ ہمیں آپ سے زیادہ نہیں صرف 3 گھنٹے ہفتے کے چاہیے ان کلاسز کے, اور آدھا گھنٹہ اور آدھا گھنٹہ آپ نے گھر پہ دینا ہے اس کو ریوائز کرنے کے لیے جو آپ نے پڑھا بس. تو ہفتے کے تقریباً 170 گھنٹوں میں 4 گھنٹے کچھ بھی نہیں ہے. اگر یہ ہم نکالیں گے تو پھر یہ آسان ہو جائے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جو ہماری راستے میں کوشش کرتے ہیں اس کو ہم اپنے راستے دکھا دیتے ہیں. تو کوشش ضرور کرنی ہے انسان نے, کوشش کرے گا تو پھر آپ دیکھیں انشاءاللہ کیسے آسانی ہوتی کرتی ہے. ہمارا جو کورس ہے اس کے 2 حصے ہیں, ہم نے اس دن بھی ڈسکس کیا تھا پہلی کلاس میں جب ہم نے شروع میں کلاس کی, تجوید اور گرامر. اب تجوید جو ہے وہ ہے قرآن کو پڑھنے کا علم, کہ قرآن کو کیسے پڑھا جائے.
आज हम इंशाल्लाह उसी से शुरू करेंगे, तजवीद से। लेकिन तजवीद शुरू करने से पहले मैं आपको एक हदीस मुबारक जो मैंने आपके सामने बयान की उसका तर्जुमा आपके सामने रखना चाहता हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, अल माहिरु बिल कुरानी मा सफरतिल किरामिल बरारा। कुरान में जो माहिर है, जो कुरान का माहिर कारी है ना, वो किरामिम बरारा की तरह है। और वो कौन है? वो मुअज्जिज़ फरिश्ते हैं जिनका जिक्र सूरह अबासा में भी है। ये वो मुअज्जिज़ फरिश्ते हैं, बुलंद उनके साथ है वो। यानी जो कुरान का माहिर है ना, पढ़ने का माहिर, कुरान को माहिर के तौर पे पढ़ता है, वो उन फरिश्तों के साथ होगा। बहुत बड़ी फजीलत है उन फरिश्तों के साथ होना। तो ये तो हो गया कुरान को पढ़ने का माहिर। अब अगर कोई शागिर्द ऐसा है जो ये चाहता है कि कुरान पढ़े अच्छी तरह, लेकिन जब वो पढ़ता है तो अटकता है, अभी सीख रहा है लेकिन उसने आजम किया है कि सीखना है, अटकता है, तो फिर उसके लिए क्या? देखें जी, सुभानअल्लाह, हमारे दीन का मिजाज आप देखिए। इसी हदीस का दूसरा हिस्सा, वल्लज़ी यक़्रउल क़ुरआना व यतताअऊ फीह व हुवा अलैही शाक़। और वो जो कुरान पढ़ता है और उसमें अटक अटक के पढ़ता है, यानी वो अटकता है फिर अटकता है, वह अलैहि शाक़, और उस पर वो शाक़ हो जाता है, यानी उस पर उसको पढ़ना उसका मुश्किल हो जाता है। उसके लिए क्या है? लहू अजरान, उसके लिए दो अजर। उसके लिए कितने अजर हैं? दो अजर। कोशिश, असल चीज क्या है? कोशिश करना। तो अगर अटकते हैं हम कुरान पढ़ने में, कोई हर्ज नहीं है, अटक के पढ़ेंगे तो दो अजर मिलेंगे, सुभानअल्लाह, और दो अजर मिलेंगे। और वो हदीस तो हम देख ही चुके हैं पहली क्लास में कि हर हर्फ को पढ़ने का एक अजर, और एक अजर दस नीकियों के बराबर। अलिफ लाम मीम तीन हरूफ हैं, उसकी तीस नेकियां हैं, और अगर अटक अटक के कोई पढ़ता है तो उसको दो अजर मिलते हैं। तो अजर ही अजर है, अटक हैं हम कोई हर्ज नहीं है, इंशाल्लाह सीखेंगे और उसको बेहतर करेंगे। ये मत समझिएगा कि हमारी तो उम्र ही गुजर गई, अब हम कहाँ सीख सकते हैं बेहतरीन कुरान पढ़ना, ये बात बिल्कुल सही नहीं है। देखें जी, जो कुरान पढ़ना है ना, वो एक इल्म है जो अल्लाह की तरफ से खास तोहफा है, या अल्लाह की तरफ से है। अल्लाह जिसका सीना खोल देता है उसके लिए आसान हो जाता है। जरूरी नहीं है कि बचपन में ही अच्छा कुरान पढ़ना सीखा जा सकता है, नहीं, इसकी कई मिसालें हैं मेरे सामने, आप यकीन मानिए। आप कभी कहेंगे तो मैं आपको मिसाल देके भी बता दूंगा। मैं कई लोगों को जानता हूं जिन्होंने बहुत बड़ी उम्र में आके ये सीखना शुरू किया और माशाल्लाह बेहतरीन किरात करते हैं, बेहतरीन कुरान को पढ़ते हैं। तो ये जरूरी नहीं है कि बचपन में ही सीखा जाए, नहीं, जब इंसान मेहनत करे और जिसका अल्लाह सीना खोल दे, वो इस कुरान को बेहतरीन तरीके से पढ़ सकता है। तो अगर हम पहले से अच्छा पढ़ना जानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छी बात है, अल्लाह का फजल है। इन क्लासेस में हमें अपनी तजवीद के कवायद को दोहराना है, सही पक्के करना है कि कोई अगर कोई कमी है तो उसको पूरा करना है। अगर हम तजवीद के कवायद को पहले से नहीं जानते हैं तो हमने सीखना है और कोशिश करनी है कि इसको इम्प्रूव करते चले जाए। और करेंगे कैसे इंशाल्लाह, ये भी मैं आपके सामने रखूंगा तरीका। क्योंकि ये जो ऑनलाइन क्लासेस हैं, पहले हम क्या करते थे, जब हम फिजिकली होते थे तो हम सबको मौका भी देते थे, सबसे सुनते भी थे, कुछ ना कुछ प्रैक्टिकल करने की कोशिश करते थे। लेकिन अब आपको ये तजवीद के मामले में ज्यादा मेहनत घर पे करनी पड़ेगी, लेकिन है बहुत आसान। मैं इंशाल्लाह आपको कुछ तरीका बताऊंगा जिससे इंशाल्लाह आप बिल्कुल बेसिक से आसानी से इसको सीख सकते हैं। दूसरी चीज इन क्लास के हवाले से, इस क्लास के हवाले से एक बात जान लीजिए जी, हम लोग इंशाअल्लाह बिल्कुल बेसिक से शुरू करेंगे, बिल्कुल बेसिक से। यानी आप बोलेंगे जनाब ये आप हुरूफुल हिजा या हुरूफ तहजी जिसको हम कहते हैं उससे शुरू कर रहे हैं, ये तो बिल्कुल बचपन की चीज है, तो हम शुरू इससे करेंगे जनाब। क्योंकि हमारे साथ साथी जो हैं उनकी रिक्वेस्ट यही होती है जी हमें बिल्कुल बेसिक से सीखना है। लेकिन हम उस बेसिक को शुरू करते ही बहुत तेजी से इंशाअल्लाह एडवांस भी करेंगे।
तो आप ये ना समझे कि मैं 2-3 हफ्ते बाद आता हूं तो फिर मैं ये बेसिक चीजें हो चुकी होंगी, नहीं, बेसिक से शुरू करेंगे, तेजी से आगे बढ़ेंगे और इंशाल्लाह इस कोर्स में आप देखेंगे हम आपको तर्जवीद में भी और ग्रामर में भी खास तौर पे बहुत एडवांस लेवल पे इंशाल्लाह लेके जाएंगे। ये जो कोर्स डिजाइन दिया गया है ना, देखें जी, हमारे जो जालियात है उसमें शुयूख हैं जिन्होंने माशाल्लाह अपनी जिंदगी लगाकर इल्म हासिल किया है दीन का, वो जब भी हमारी क्लासेस में आते हैं या जब मुझसे मिलते हैं, वो मेरे सब असातिज़ा हैं, वो शेख हैं, मुफ्ती हैं, वो ये कहते हैं कि सुबहानअल्लाह आप लोगों ने जो कोर्स डिजाइन दिया है ये माशाअल्लाह इसके क्या कहने हैं। वो कहते हैं हम ये बातें पढ़ते रहे और बड़े मुश्किल अंदाज में पढ़ते रहे, हमने दुरूसे जो इस्लामी और जो पूरे पूरे कोर्सेज हैं वो किए हैं लेकिन बड़े मुश्किल अंदाज में किए, आप इस बात को जिस आहिस्तगी से, जिस आराम से, जिस तरह आप लोग इस कोर्स को पढ़ाते हैं ये माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। और मैं इंशाल्लाह किसी रिक्वेस्ट भी करूँगा उन शोयों से कि वो आए हमारी क्लास में और आपको बताएं। तो हमारा जो कोर्स है उसमें जाएंगे हम इंशाल्लाह फुल एडवांस लेवल तक, लेकिन हमारा तरीका बहुत आसान होगा, ठीक है जी, हमारा तरीका बहुत आसान होगा ताकि हर कोई हमारे साथ चल सके। अब दो बातें अहम इन क्लासेस के हवाले से, एक तो आपने पूरी कोशिश करनी है नावा ना हो, छुट्टी ना हो जी, ये नहीं चलेगा, क्योंकि अगर बीच में एक कड़ी रह जाएगी तो फिर चेन मजबूत नहीं होगी, सही है जी। और आपने प्रायोरिटाइज करना है, अपने कैलेंडर को प्रायोरिटाइज करना है, इसीलिए हमें पता है कि हमारे सारे साथी काम करने वाले हैं, इसीलिए हमने इन क्लासेस को उन दिनों में उस वक्त पे रखा है जब सब ऑफिसेस बंद होते हैं, यौमुल जुमा और इशा के बाद, ठीक है जी, इसीलिए रखा है ताकि सब काम से फारिग होके अपना टाइम ले सके। अब बाकी चीजों को आपको प्रायोरिटी देनी है जी, मेरी इसकी क्लास थी मुझे उसको पिक करने जाना था मुझे ये, नहीं, अगर ये सब बातें होती रहेंगी तो फिर मसला है। तो हमने क्या करना है, हमने ऑर्गेनाइज करनी है चीजें बस। और आप यकीन माने एक बार आप नेक नियति करें ना अगर दीन के किसी काम के लिए तो अल्लाह ताला आपके रास्ते तमाम आसान फरमा देगा। तो प्रायोरिटाइज करें, कोशिश करें कि शरई उज़्र ना हो तो छुट्टी ना हो। दूसरी चीज ये है कि जैसे मैंने आपको पहले बताया हम इंशाल्लाह बिल्कुल बेसिक से लेके चलेंगे, तो हम जब बेसिक से लेके चलेंगे ना तो आप में से कुछ साथी हो सकता है बोले जी ये तो हमने पढ़ा है, और देखें अगर आप ऐसा करेंगे ना तो फिर क्या होगा, अचानक से एक स्विच होगा, सही है जी, और फिर ये होगा कि हम अचानक से ऐसी बात करेंगे जो उस वक्त कैच करना मुश्किल हो जाता है। तो आप जो कुछ जानते हैं जो साथी, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है सिर्फ और मेरी उनसे उनका एडवाइस भी है कि अगर आप कुछ जानते हैं इस बारे में तो आप उसको अपने एक जहन के हिस्से में पार्क कर दीजिए, अभी आप उसको यूटिलाइज नहीं करिएगा कि हमने ये पढ़ा था अच्छा कनेक्ट करें, कनेक्ट नहीं, आप बेसिक से पढ़ना शुरू करें, फिर जब आप पढ़ लेंगे इस कोर्स को तो फिर आप उसको कनेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है जी, क्योंकि हमने चलना है बिल्कुल आहिस्तगी से, धीमे अंदाज से, ताकि सब साथ ही साथ चल सकें। तो वो अगर आपके जहन में कुछ है इन उलूम से रिलेटेड तो आप उसको अपने जहन के एक हिस्से में पार्क कर दीजिए, इसको सीख लीजिए, जब आप सीख लेंगे तो फिर आप कनेक्ट करेंगे। और आप यकीन कीजिए कि अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारा एक्सपीरियंस कई साल का है और हमारे जो स्टूडेंट्स हैं वो यही कहते हैं कि जनाब ये जो तरीका है कोर्स का, ये अरबी सीखने का बहुत अच्छा तरीका है, ठीक है जी। तो इंशाअल्लाह हम आपको बिल्कुल आसान तरीके से अरबी को सिखाने की कोशिश करेंगे। अब आपके कॉपरेशन जो है हमें वो चाहिए, और सबसे अहम बात अल्लाह से मदद और अल्लाह से तौफीक मांगते रहिए, और अल्लाह ताला हमारी इस कोर्स को हमारे लिए आसान बना दे और हमसे कबूल फरमा दे। तो आइए जनाब अब हम तजवीद के बारे में बात जो है उसको शुरू करते हैं बाकायदा तौर पे। तो तजवीद के हवाले से जनाब जान लीजिए कि तजवीद का जो इल्म है वो क्या है। तजवीद का इल्म जो है ना वो है, उसका माना है तहसीन, यानी किसी चीज को बेहतरीन अंदाज से करना। और तजवीद कुरान के हवाले से कुरान को सही तरीके से पढ़ना। अब तजवीद का जो इल्म है ना दो ब्रांचेस हैं, दो शाखें हैं अहम, ठीक है जी। एक है
हुरूफ की अदायगी के हवाले से। ठीक है जी। और दूसरी जो है वो कवायद तजवीद के हवाले से। अब अदायगी हुरूफ से मुतालिक क्या है, देखें जी, कोई भी जबान होती है ना, उसमें बुनियादी हैसियत किसको हासिल होती है, अल्फाबेट्स को, उसके जो अल्फाबेट्स हैं। और हर लैंग्वेज में उन अल्फाबेट्स का कुछ ना कुछ नाम होता है, जैसे इंग्लिश में उनको अल्फाबेट्स कह देते हैं हम, उर्दू में क्या कहते हैं हम उनको, हरूफ तहज्जी कह देते हैं, अक्सर लोग अरबी में भी हरूफ तहज्जी कह देते हैं, लेकिन असली जो नाम है ना वो अरबी में हरूफुल हिजा। क्या नाम है जी? हरूफुल हिजा, जो अरबिक अल्फाबेट्स है उनको हरूफुल हिजा कहते हैं। तो ये जो हुरूफुल हिजा है ना, अब हर जबान में, लेकिन ये सुभानअल्लाह, जो हर जबान है उसके जो हरूफ हैं वो मुंह के किसी हिस्से से अदा होते हैं। ठीक है जी। कोई हर्फ होठों से अदा होता है, कोई हर्फ जबान से अदा होता है, कोई हर्फ हलक से अदा होता है, कोई हर्फ जबान और दांतों के मिलने से अदा होता है। तो हर हर्फ का एक मखरज है। क्या है मखरज? मखरज क्या होता है? हुरूफ के मुंह से निकलने की जगह मखरज होता है। ठीक है जी। और मखरज एक हुरूफ का होता है, जमा हो जाएगी तो मखारिज हो जाएगा, यानी तमाम हुरूफ का जो मखारिज, मखारिज उल हुरूफ का माना है मुंह से हर्फ के अदा होने की जगह, उसको मखरज कहते हैं। ठीक है जी। और इंग्लिश में उसको कहा जाता है आर्टिकुलेशन पॉइंट। क्या कहा जाता है जी? आर्टिकुलेशन पॉइंट। तो मखारिजुल हुरूफ, और इंग्लिश में क्या कहेंगे हम उसको? आर्टिकुलेशन पॉइंट, मुंह पे किस हिस्से से वो हर्फ अदा होगा। और दूसरा, उन हुरूफ की कुछ सिफात होती है, करेक्टरिस्टिक। कोई हर्फ मोटा होता है, कोई हर्फ बारीक होता है, किसी में तेजी होती है, तो ये सारी चीजें सिफात में आती है। ठीक है जी। तो अदायगी हुरूफ एक हिस्सा है, और इसके अलावा इसके साथ आप हरकात भी रख लीजिए, वो भी हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। और कवायद तजवीद फिर दूसरा सेक्शन है, जिसमें गुन्ना, मद, रा को कैसे पढ़ेंगे, लाम के कवायद, नून साकिन के कवायद, और जो तनवीन है उसका कवायद, मीम के कवायद, ये सारी चीजें जो है ना, ये कवायद तजवीद में आती है, जिससे खूबसूरती पैदा होती है क़िरत में। ये जो हिस्सा है ना अदायगी हुरूफ वाला, इसके बाद आप हरकत भी अगर रख लें तो मखारिज, सिफात और हरकत, हरकत यानी वोवल्स, वो भी हम देखेंगे इंशाल्लाह। ये वाला जो हिस्सा है ना, इसमें गलती से, अगर इसमें गलती हो जाए तो माना तब्दील हो सकता है। ठीक है जी। माना तब्दील हो सकता है। इस हिस्से का जानना हर कुरान के कारी के लिए जरूरी है, वाजिब है। इन हिस्सा में अगर गलती होगी तो माना तब्दील हो जाएगा। कैसे होगा अभी मैं आपको दिखाता हूं इंशाल्लाह, कुछ मिसालें आपको दे दी जाएंगी इंशाल्लाह। ये वाला जो हिस्सा है, इसमें कहीं कहीं पे माना वाला मसला आ सकता है। अमूमन ये खूबसूरती वाला हिस्सा है, और इससे खूबसूरती आती है आपकी कुरान की तिलावत में। तो हम इंशाल्लाह दोनों हिस्से करेंगे। ये हिस्सा जान लीजिए, इसमें जो गलती है माना चेंज कर देती है। कैसे अभी हम देखते हैं इंशाल्लाह। ये वाला हिस्सा मेनली खूबसूरती वाला हिस्सा है, और हमें वैसे ही पढ़ना चाहिए जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पढ़ना अपनी उम्मत को सिखाया है। ठीक है जी। तो आइए अब हम चलते हैं इस पहले हिस्से की तरफ। पहले हम ये वाला हिस्सा करेंगे, फिर हम इंशाल्लाह जो तजवीद के कवायद हैं उनकी तरफ आएंगे। अब ये जो पहला वाला हिस्सा है ना अदायगी हुरूफ का, इसमें जैसे कि मैंने आपको बताया कि बुनियादी हैसियत किसको हासिल है? अल्फाबेट्स को। अच्छा, अल्फाबेट्स यानी जिन हुरूफ हिजा, जिनको हम अरबी में कहते हैं। ठीक है जी। कमना Done, sir. Okay. अब
आपको जो बुक भेजी गई है ना तजवीद की, उसमें ये चीजें आपको सब मिल जाएंगी। व्हाइट बोर्ड पे हम उसको सिर्फ एक समरी फॉर्म में कर देते हैं ताकि आपके लिए उस टॉपिक को समेटना आसान हो जाए। तो ये जो स्लाइड्स हम यहाँ लिखते हैं, स्लाइड 1, 2, 3, 4, ये इंशाल्लाह आपको पिक्चर्स जो हैं इन स्लाइड्स की वो व्हाट्सएप ग्रुप में भेज दी जाएंगी क्लास के बाद, तो आप वहां से देख के अपने नोट्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है जी। अच्छा, अब मैं आपको मिसाल देता हूँ, मखारिज हरूफ में अगर गलती हो तो उससे क्या, जैसे मैंने आपको बोला माना चेंज होता है, तो कैसे? जैसे मैं आपको बताता हूं कि एक हर्फ हिजा है आइन और एक है हमजा। अब ये जो आइन और हमजा है, इन दोनों का मखरज अलग अलग है, दोनों हलक से आते हैं, लेकिन आइन बिल्कुल दरमियान हलक से आता है, आइन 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 बिल्कुल दरमियान हलक से, और हमजा जो है ना, हमजा आ आ आ, ये नीचे वाले हलक से आता है। ठीक है, अब मैं आपके सामने एक वर्ड लिखता हूं, इसके शुरू में मैं आइन लगा देता हूं और इसके शुरू में मैं हमजा लगा देता हूं। ठीक है, बाकी लेटर सब सेम है। अब इसके शुरू में जो मैंने आइन लगाया ना, तो इसको पढ़ूंगा मैं आलीमुन, क्या पढ़ूंगा आलीमुन, आइन से आलीमुन, आइन आइन आना जरूरी है। ये हमजा है तो इसको पढ़ूंगा अलीमुन अलीमुन, ये नीचे वाले हलक से आएगा अलीमुन आलीमुन। अब अगर यहां पे आलीमुन मैंने पढ़ा तो इसका माना क्या होगा? वाला इल्म वाला। ठीक है जी, और अलीमुन जो है ना वो सिफत है और इसका माना है शदीद दर्दनाक। अब देखें जी कितना फर्क है ना। अब अगर कोई पढ़ने वाला आलीमुन को आइन सही तरह अदा नहीं कर पाया और उसने अलीमुन बोल दिया, इसको अलीमुन, जो कि कॉमन है एशियन जो हम लोग हैं, इंडियन और पाकिस्तानी, ठीक है जी, और बांग्लादेशी भी, तो मेनली सब कॉन्टिनेंट इंडियन पाकिस्तानी, हम लोग क्या करते हैं, हमारे आइन और हमजा में कोई फर्क नहीं है, सब कुछ एक जैसा है। तो जब एक जैसा है तो अगर मैं अलीमुन को अलीमुन पढ़ दूंगा, जो अक्सर देखा गया है, तो फिर उसका माना तो दर्दनाक और शदीद है, दर्दनाक इसका माना जानने वाला नहीं है। और अगर अलीमुन को किसी ने अलीमुन पढ़ दिया आइन के साथ, तो फिर माना चेंज हो गया। पता क्या चला? पता ये चला कि ये जो आइन है, आइन, इसका मखरज जानना और हमजा का मखरज जानना इतना अहम है इन दो वर्ड्स के लिए कि अगर मैंने सही मखरज, सही आर्टिकुलेशन पॉइंट से आइन और हमजा को अदा ना किया तो माना बदल जाएगा। क्लियर हो गया? ये है इंपॉर्टेंस मखारिज हरूफ की, कि हर हर हर्फ का एक मखरज है, एक आर्टिकुलेशन पॉइंट है, अगर उस जगह से वो हर्फ अदा ना हुआ तो माना तब्दील हो सकता है, क्योंकि वर्ड ही चेंज हो जाएगा। वाज़े हो गया जी? और मिसाल लेते हैं, कद, एक आपके पास हर्फ है अरबी में कौफ, ठीक है जी, और एक है काफ। ये जो कौफ है ना, कौफ कौफ, इसका मखरज फर्क है, काफ का मखरज फर्क है, दोनों करीब है मखरज में बहुत, लेकिन सेम नहीं, अलग है। हम देखेंगे इंशाल्लाह एक एक हर्फ का मखरज देखेंगे अभी, ताकि हम ये इल्म जान सके इंशाल्लाह। तो कौफ और काफ, अब ऑफ जो है बहुत मोटा है और ये काफ जो है बारीक है, इसके साथ साथ दोनों का मखरज भी फर्क है। अगर मैं आपके सामने एक वर्ड लिखूं, लाम और बा सेम है, इसके शुरू में मैं काफ लगाऊं और इसके शुरू में मैं काफ लगाऊं,
ठीक है जी। तो आपको पता है कि दोनों के माना में कितना फर्क है? बिल्कुल आपको पता है। अलबुन से मुराद दिल है और कलबुन से मुराद कुत्ता है। तो ऑफ और काफ दोनों का मखरज अलग अलग है। अगर सही मखरज अदा ना हो तो माना तब्दील हो जाता है। सही माना तब्दील हो जाता है। सही मखारिज हरूफ के जानना बहुत अहम है, बहुत ज्यादा अहम है, इसकी अहमियत बहुत ज्यादा है। और इसकी कई मिसालें हैं, जरा मैं आपको इसकी कई मिसालें दे सकता हूं, कई मिसालें कि अगर मखरज में गलती हुई तो माना तब्दील हो जाता है बिल्कुल। तो यह है मखारिज की अहमियत, यह है मखारिज की अहमियत। अच्छा, मखारिज के साथ साथ मैंने आपको यह भी बोला था कि हर हर्फ की एक सिफत होती है। सिफत हर हर हरूफ की कई सिफात है, लेकिन हम इतनी डिटेल में नहीं जाएंगे, हमें बेसिक चीजें सीखनी है यहाँ पे, ठीक है जी। और बेसिक सिफत जो है ना हर्फ की, जो जानना जरूरी है हर हर्फ के लिए, वो ये है कि वो हर्फ मोटा है या बारीक है, ठीक है जी। अब जैसे मैं आपको और दो हरूफ की मिसाल देता हूं, ये है सीन और ये है सौद। सीन सौद, जब आप मखरज अभी हम पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा सीन और सौद का मखरज एक ही है, सेम मखरज से अदा होते थे, यानी मुंह का जो हिस्सा है जहां से ये दोनों आर्टिकुलेट होते हैं वो सेम है। सही है जी। तो अब दोनों में फर्क कैसे होगा, मैं आपके सामने फिर एक वर्ड लिखता हूं, दो वर्ड्स लिखता हूं। पहला सीन से है, दूसरा सौद से। आगे वाले हरूफ सेम है, सीन और सौद का फर्क है बस। सैफुन, सैफुन किसको बोलते हैं जी, बताइए? तलवार को बोलते हैं, ऐसा ही है। सर मैं अनम्यूट कर देता हूँ ताकि वो अनम्यूट करके फिर जवाब दे सके। सही जी, सैफ जो है वो तलवार है, और सैफ किसको बोलते हैं, मौसम गर्मा, समर सीजन, ठीक है जी। फर्क हो गया दोनों में, बिल्कुल बहुत फर्क हो गया। अब अगर कोई सईफ बोलेगा तो मतलब तलवार है, और सईफ बोलेगा तो मतलब गर्मा, मौसम गर्मा है, गर्मी का जो सीजन होता है वो है समर सीजन, बहुत फर्क है। हालांकि सीन और सौद का मखरज एक ही है, लेकिन दोनों की सिफत अलग अलग है, करेक्टरिस्टिक बिल्कुल अलग है। सीन बारीक है सईफ, और सौद मोटा है सईफ। तो ये बारीक और मोटा जानना भी बहुत जरूरी है। इसकी भी कई मिसालें आपको मिल जाएंगी, ठीक है जी, इसकी भी कई मिसालें मिल जाएंगी कि क्या अहमियत है सिफत की। अच्छा, ये हो गई सिफत। अब मैंने आपको हरकात का भी बोला था कि वो भी बहुत अहम है, वॉवल्स, ठीक है जी। वॉवल्स क्या होते हैं अरबी के, अरबी के वॉवल्स होते हैं, उस पर हम बाद में जाएंगे, ठीक है। अभी मैं आपको हरकात देके, मिसाल देके आराम से बताता हूँ, ताकि इस मौके पर हम बहुत डीप, अभी हम हरकात में नहीं जाना चाहते। मैं आपको सिर्फ एक मिसाल देता हूं, मैं कहता हूं ये वर्ड है आपके पास फ़अलना, ये एक वर्ब है, क्या है, वर्ब, फेल है, फ़अलना, सही है जी। और एक और मैं आपके सामने वर्ब लिखता हूं फ़अलना, क्या फर्क है दोनों में, हाँ जी, क्या फर्क है दोनों में? यहां पे नून पे एक हरकत है बस, और यहां पे नून पे दो हरकत हैं। ये है फ़अलना और ये है फ़अलना, बस ये फर्क है। यहां पे नून पे एक हरकत है, यहां नून पे दो हरकत हैं, फ़अलना फ़अलना, बस इतना फर्क है। फ़अलना का मतलब है उन सब औरतों ने किया, या उन सब मोनस ने किया, जरूरी नहीं औरतें, उन सब मोनस ने किया। फ़अलना का मतलब है हमने किया, कितना फर्क है, उन सब औरतों ने किया, हमने किया, फर्क क्या है, सिर्फ एक हरकत का फर्क है। इसमें एक हरकत है, इसमें दो हरकत है, और ये गलती हो जाती है। एक की दो हरकत कर दी, दो की एक कर दी, माना बिल्कुल तब्दील हो गया, माना बिल्कुल तब्दील हो गया। फ़अलना उन सब औरतों ने किया, फ़अलना हम सब ने किया। फेले माजी में जब हम पढ़ेंगे जब आपको पता चलेगा, पास्ट टेंस जो है उसमें जो ये जो वर्ब की वो है, इसमें हर वर्ब में ये गलती का चांस है अगर आपने हरकत की गलती कर दी। मखारिज की अहमियत, अगर मखरज
आर्टिकुलेशन पॉइंट सही अदा नहीं हुआ, माना चेंज। सिफत की अहमियत, करेक्टरिस्टिक जो है, अगर यहां पे गलती लग गई यानी सीन को मोटा या सौद को बारीक पड़ दिया, माना चेंज। अगर हरकत की गलती हुई है, एक की दो, दो की एक हो गई है, माना चेंज। ये है अहमियत अदाइये हरूफ और उनकी हरकत से रिलेटेड। बहुत अहम चीज है, जानना वाजिब है हर मुसलमान के लिए इसका इल्म, क्योंकि इससे गलती बहुत ज्यादा हो जाती है। तो हम लोग जो हमारा तजवीद का मैंने आपको बताया, दो मेन मोटे मोटे सेक्शन है, पहला ये है अदाइये हरूफ से रिलेटेड और दूसरा क्या है कवायदे तजवीद से रिलेटेड। तो हम लोग इंशाल्लाह अदाइये हरूफ वाला जो है उससे शुरू करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको इसकी अहमियत जो है उसका अंदाजा हो चुका है कि ये कितना अहम है इस इल्म को हासिल करना। ठीक है जी, कमरान। ठीक है जी, तो हमने ये कहा कि हर लैंग्वेज में जो बुनियादी हैसियत है वो उन हरूफ के अल्फाबेट्स को होती है। तो इसी तरह अरबी के अल्फाबेट्स भी हैं। और मैंने आपको क्या कहा, उनको हरूफ तहजी भी कहते थे, लेकिन असल नाम उनका क्या है, हरूफुल हिजा, हरूफुल हिजा। अब हरूफुल हिजा कितने हैं, आइए जी हम देखते हैं। हाँ जी, चार रोज हैं आपके पास, एक दो तीन चार, चार रोज हैं और हर रो में कितने कितने लेटर्स लिखे हुए हैं, सात सात, तो 7/4 कितने लेटर्स हो गए। हाँ जी, ट्वेंटी एट लेटर्स हो गए। ठीक है जी, तो हमें ये पता चला कि अरबी के जो हरूफुल हिजा हैं वो 28 हैं। कितने हैं, 28। अच्छा, कुछ बुक्स में आपको मिलेगा 28 हैं और कुछ लोगों ने ये भी कहा कि 29 हैं। अभी 28 और 29 का क्या डिफरेंस है, आइए आपको भी ये भी मैं अभी इंशाल्लाह एक्सप्लेन कर देता हूं। जिन लोगों ने ये कहा कि अलिफ और हमजा एक ही हर्फ है, उन्होंने कहा 28 है। ठीक है जी, जिन्होंने कहा अलिफ और हमजा एक ही हर्फ है उन्होंने कहा 28 है, और जिन्होंने बोला अलिफ एक अलग हर्फ है और हमजा एक अलग हर्फ है, उसको यहां फिर से ले आते हैं, वो उन्होंने कहा 29 लेटर्स है। तो कोई डिफरेंस नहीं है, जो हमजा और अलिफ को एक ही लेटर मानते हैं उन्होंने कहा 28, और जिन्होंने कहा अलिफ एक अलग हर्फ है हमजा एक अलग हर्फ है उन्होंने कितने कहा 29, 28। वाज़े। अब अलिफ और हमजा में क्या फर्क है, अलिफ और हमजा में क्या फर्क है, ये इंशाल्लाह मैं आपको अगली क्लास में बताऊंगा कि अलिफ किसको बोलते हैं और हमजा किसको बोलते हैं। ठीक हो गया जी, 28 हुरूफुल हिजा। तो अब हम इंशाअल्लाह ये देखते हैं कि इन हुरूफुल हिजा के मखारिज क्या है, आर्टिकुलेशन पॉइंट्स क्या है, यानी हरूफ मुंह के किस किस हिस्से से अदा होते हैं। ठीक हो गया जी, आगे चलते हैं जी कामरान। अच्छा, किसी साथी का कोई सवाल हो तो वो बिल्कुल पूछ सकता है। कामरान, सब लोग मतलब अपने आप को अनम्यूट कर सकते हैं ना। जी बिल्कुल कर सकता है सर। जी, तो किसी के साथी का कोई सवाल हो तो वो बिल्कुल पूछ सकता है, रोक सकता है, सवाल कर सकता है। डन।
डन सर। अच्छा जी, मखारिज के हवाले से जो मेन आर्टिकुलेशन पॉइंट्स है ना, यानी अरबी में जो साउंड्स हैं उसके हवाले से जो अहम मखारिज हैं वो चार हैं। कितने हैं? चार हैं। वो क्या है जरा इनको पहले समझ लीजिए। नंबर एक, दो, तीन, चार, ठीक है। इसमें हलक है, अल हलक, जिसको हम क्या कहते हैं, थ्रोट, ठीक है जी। उर्दू में भी हलक बोलते हैं, इंग्लिश में थ्रोट कहते हैं। अल हलक है, अल फम है, फम को क्या बोलते हैं जी, माउथ, ठीक है जी। अल फम है, उसके अलावा अल खैशूम है, ठीक है जी, और अल जौफ है। अब ये खैशूम और जौफ क्या है? अल जौफ, खैशूम जो है ना नाक को बोलते हैं, जो नाक की हड्डी होती है ना इसको बोलते हैं। अल जौफ मुंह का जो खाली हिस्सा है इसको बोलते हैं, जो एम्प्टी पार्ट ऑफ द माउथ है ना ये, इसको बोलते हैं। ये खैशूम और अलजौफ जो है ना ये कोर्स में आपके आगे चल के आएंगे। अभी जो आपके 28 हुरूफुल हिजा हैं, 28 हुरूफुल हिजा, उन सब के मखारिज, उन सब के मखारिज हम इन दो आर्टिकुलेशन पॉइंट से ही सीख लेंगे, हलक और अलफम। ये अल खैशूम अलजौफ क्या है ये इंशाल्लाह आगे आएगा आपके कोर्स में। फर्दर नोट कर लीजिए, हलक तो हलक है, जो माउथ है ना उसके अंदर और क्या क्या पार्ट्स हैं जो हम यूज करते हैं सुभानअल्लाह हुरूफ की अदायगी के लिए, ठीक है। उसमें क्या क्या है? सबसे अहम अल लिसान, अल लिसान से क्या मुराद है जी, टंग, जबान, ठीक है जी। अल लिसान के बाद अल हनक, अल हनक क्या है, ये जो है ना पैलेट कहलाता है। पैलेट क्या होता है? तालू, जो तालू होता है ना हमारा ये ऊपर का, इसको बोलते हैं, ठीक है जी, अपर पैलेट, अलहनक। उसके अलावा है आपके पास शफतैन, अशफतैन, शफतैन क्या है जनाब, लिप्स, ठीक है। और आखिर में आपके पास अल अस्नान, वो क्या है जी, टीथ। तो मुंह के वो कौन कौन से हिस्से हैं जो मखारिज हुरूफ के लिए यूज होते हैं? जबान, हनक, पैलेट, तालू, शफतैन, लिप्स, टीथ, जबान, ठीक है जी, और हलक, थ्रोट। तो ये हिस्से हैं आपके जो मखारिज हरूफ के लिए इस्तेमाल होंगे। खैशूम और अलजौफ से क्या अदा होता है? वो ये हरूफ हिजा नहीं होते, वो क्या होते हैं वो इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे, ठीक हो गया जी। किसी साथी का कोई सवाल यहां तक? जी कामरान, डन सर। हाँ जी, किसी का कोई सवाल नहीं, ठीक है। तो आपने फोकस करना है कि हुरूफुल हिजा जो है 28 वो किससे अदा होंगे? हलक से और अल्फम मुंह से, और मुंह के किन हिस्सों से? जबान, होंठ, दांत और तालू। वाज़े है जनाब, मैं हम इसलिए रिपीट करते जाते हैं ताकि आपके जहन नशीन होती चली जाए चीजें इंशाल्लाह। सही है जी। तो अब आते हैं मखारिज हुरूफ की तरफ। मखारिजुल हुरूफुल हिजा, हुरूफुल हिजा के मखारिज, ठीक है। तो आपको हमने क्या कहा कि जो अहम मखारिज हैं उसमें से कितने हैं जो हुरूफुल हिजा की अदायगी के लिए इस्तेमाल होते हैं? जवाब दीजिए जनाब।
हाँ जी, हलक और जी जनाब, हलक इस्तेमाल होता है हुरूफ और अल्फम, अल्फम ठीक है जी, अल्फम होता है। और अल्फम में मैंने आपको क्या क्या बताया कि अल्फम में क्या क्या चीजें होती हैं, अल्लिसान, अल्फम में अल्लिसान जो है वो ठीक है, आपके शफतैन आते हैं होंठ, ठीक है जी, और अल्लिसान आती है आपकी, और अलस्नान, हाँ जी अलस्नान आते हैं, और टंग, हाँ टंग अलस्नान हो गई, अलहनक, अलहनक ठीक है जी, सही है, बिल्कुल वाज़े, क्लियर, ठीक है। तो जब आप मखारिज हुरूफ देखेंगे ना, तो आपको मिलेंगे हुरूफुल हलक, जिनको हम हुरूफुल हलक ही कहते हैं, जो हलक से अदा होते हैं, और आपको मिलेंगे हुरूफुल शफतैन, जो होंठों से, साउंड चली गई आपकी, आपकी साउंड चली गई, सर आप प्लीज अनम्यूट कर लीजिएगा, साउंड नहीं आ रहा था जी, प्रमोद साहब आप सर अनम्यूट कर लीजिएगा माइक से, अपने सेल फोन से, कहां से गई थी मेरी साउंड, अभी अभी गई थी या पहले से चली, नहीं नहीं अभी गई थी, मेरे पास से गई, अच्छा अब आ गई है सर आपकी साउंड, ओके ओके ठीक है जी। तो हमने क्या कहा आपको कि जो मखारिज हुरूफ हैं वो हुरूफ हलक ही हैं, जो हलक से अदा होते हैं, और बाकी हुरूफ जो हैं कुछ हुरूफ शफतैन हैं जो होंठ से अदा होते हैं, बाकी हुरूफ लिसान है यानी बाकी जबान से अदा होते हैं। तो आप कहेंगे जी आपने तो बोला तालू भी है और दांत भी है, हाँ जी बिल्कुल है, तो जबान जो है ना उसका कॉम्बिनेशन बनेगा दांतों से और तालू से, तो फिर अदायगी होगी हुरूफ की, तो वो इसमें ही आ जाएगा, सही है जी। तो मेनली मखारिजुल हुरूफ जो है उसमें आपको ये बताया जाएगा हुरूफुल हलकी है, यानी कुछ हुरूफ हैं जो हलक से अदा होते हैं, ये कितने हैं, ये छह हैं, कितने हैं, छह हुरूफ हैं टोटल आपके, टोटल हुरूफ कितने, हुरूफुल हिजा, हाँ जी कितने हैं, 28 छह हुरूफुल हलकी हैं, उसमें से चार हुरूफ शफतैन हैं, यानी चार जो हैं वो होंठों से अदा होते हैं, बाकी कितने रह गए, 18 ठीक है जी। तो 18 के 18 बाकी हुरूफुल लिसान है, सब जबान से अदा होते हैं, जबान का कॉम्बिनेशन बनता है दांतों के साथ, डिफरेंट दांतों के साथ, आगे के दो दांत, नीचे के दो दांत, आगे के दांत, साइड की दाढ़े, ऊपर के मसूड़े, मसूड़ों के ऊपर का गोश्त, जबान का तालू से टच होना, तो जबान के डिफरेंट कॉम्बिनेशंस बनेंगे, उनसे 18 हुरूफ अदा होंगे, तो इस तरह आपके 28 हुरूफ हो जाते हैं, वाज़े क्लियर है सबको जी, जी ठीक है जी। अब हम देखते हैं हुरूफुल हलकी कौन कौन से हैं, यहां से बात हम शुरू कर लेते हैं इंशाल्लाह। हुरूफुल हलकी छह हैं, सही है जी। अच्छा ये जो हुरूफुल हलकी है ना, इनके बारे में जानने के लिए, जो हलक है ना उसके फर्दर तीन हिस्से हैं, कितने हिस्से हैं, तीन हिस्से। अब आप ये इमेजिन कर लीजिए, ये आपका हलक है, ये आपका आपकी गर्दन है, सही है जी, ये हलक है आपका, आप ये इमेजिन कर लीजिए। तो हलक के तीन हिस्से हैं जनाब, हलक के कितने हिस्से हैं, थ्रोट के कितने हिस्से हैं, तीन, सही, अगर यहां से हलक शुरू होता है बिल्कुल ऊपर से, तो ये वो हिस्सा है जो जबान से मिल रहा है, बिल्कुल ऊपर वाला हलक ये यहां इस जगह पे, सही है। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं अदना अल हलक, अदना, सही है, बिल्कुल ऊपर वाला, ये है मिड, बिल्कुल बीच वाला, इसको बोलते हैं वसत अल हलक, दरमियान, वसत, बिल्कुल दरमियान, और इसको बोलते हैं अक्सल हलक,
यानी बिल्कुल नीचे वाला हलक। ठीक है जी, क्या बोलते हैं इसको? बिल्कुल अक्सल हलक, यानी बिल्कुल नीचे वाला। तो ये जो अक्सल हलक है ना, इसको आप कह सकते हैं निचला हिस्सा जो आपके सीने से मिलता है, ये वाला अक्सल हलक, निचला हिस्सा बिल्कुल। वसत हलक ये दरमियान हलक है, ये बीच वाला हिस्सा बिल्कुल। अदनल हलक जो है ये बिल्कुल ऊपर वाला हिस्सा है जो जबान से मिलता है। ये हलक के तीन हिस्से सबको क्लियर हो गए जनाब? तो अब नोट कर लीजिए, जो अदना हलक है इससे दो हरूफ अदा होते हैं। कितने हरूफ अदा होते हैं? दो। और वो कौन कौन से हैं? वो है गैन और खा। या खा को पहले ले लीजिए, गैन को बाद में ले लीजिए अगर तरतीब से चलना है तो। ठीक हो गया जी। तो खा को हम पहले लिख लेते हैं और गैन को बाद में लिख देते हैं। खा पहले आता है तख्ती में, खा और गैन। जो वसत हलक है बिल्कुल दरमियान, मिड थ्रोट, सही है जी? तो ये हो गया अपर थ्रोट, ये हो गया मिड थ्रोट, ठीक है जी, और ये हो गया लोअर थ्रोट जो चेस्ट से मिल रहा है। वसत हलक से जो अदा होते हैं वो है आइन और हा, आइन और हा। आइन के बारे में अभी उन्होंने बात की थी ना, आलीम उन, बिल्कुल दरमियान हलक से। तो आइन और हा, आईन और हा, हा, सही है जी। और जो लोअर थ्रोट है उससे कौन कौन से अल्फाज अदा होते हैं? वो है हा और हमजा, सही है जी, हमजा और हा, हमजा और हा। यानी आ की जो आवाज है जैसे अलीमुन दर्दनाक, हमजा और हा। अब ये जो हा है ये भी निचले हलक से आता है, हा जो है वो दरमियान वाले हलक से आता है और हा जो है वो निचले हलक से आता है, सही है जी। तो अगर मैं आपके सामने एक मिसाल लिखूं, अलहम्दु, अलहम्दु, तो अलहम्दु में हा है, हा हा, अलहम्दु तारीफ, सही है जी, तारीफ। और अगर यहाँ पे अगर हम इस हा को सही अदा नहीं कर पाए और हमने अलहम्दु बोल दिया, हा बोल दिया, तो इसका माना बिल्कुल तब्दील हो जाएगा, बिल्कुल तब्दील हो जाएगा इसका माना। तो इसलिए ये अहमियत है मखारिज की। जो आइन और हा हैं ये दरमियान वाले हलक से आने चाहिए। आइन, हा, हमजा और हा जो है ये बिल्कुल निचले हलक से आने चाहिए, और जो खौ और गैन है ये ऊपर वाले हलक से आने चाहिए। गैन और खौ, गैन और खौ। कामरान, अगर मैं मेरा जो दूसरा वाला वो है उससे मैं अगर एक कुछ शेयर करना चाहूँ तो वो स्क्रीन पे आ जाएगा? जी सर, मैं उसे पिन कर दूंगा तो आ जाएगा। ठीक है, मैंने शेयर किया है, आप उसको पिन कर सकते हैं? ओके सर, शेयर हो रहा हो गया शेयर? जी बिल्कुल हो रहा। सब साथी जो उनको बुक नजर आ रही है? जी बिल्कुल। ठीक है जी, तो जी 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 जाइए, ये वो बुक है जो मैंने आपको व्हाट्सएप ग्रुप में भेजी थी। अब इसमें जो चैप्टर वन है उसमें तो जो हमने देखा कि जो अहमियत है हरूफ की वो क्या है, यानी उनके सही मखारिज होने चाहिए और गलत होने से माना तब्दील हो जाता है। जो चैप्टर टू है इसमें आपको लेटर बाय लेटर जो मखरज हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं वो लिखा हुआ मिलेगा। तो जैसे आप गए हा में लिखा हुआ है फ्रॉम मिडिल ऑफ द थ्रोट, आपको नजर आ रहा है सबको? जी। वसत हलक से हलक का दरमियान अदा होंगे, सही है जी। हा वसत हलक बिल्कुल जो दरमियान हलक है उससे अदा होता है। तो आपके पास ये लिखे हुए लेटर बाय लेटर, लेकिन यहां हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम समरी बना रहे हैं ग्रुप्स के हवाले से। तो आप ऐसे टॉपिक को समेट सकते हैं कि आपको पता चला छह हरूफ हरूफुल हलक ही हैं, जो हर्फ जो हलक से अदा होते हैं। फिर आपको पता चला कि हलक के तीन हिस्से हैं, अपर थ्रोट, मिड थ्रोट, लोअर थ्रोट। जो अपर थ्रोट है उसे खा और गैन अदा होते हैं। तो अब आप गए, आपने देखा, अच्छा मैं कंफर्म करता हूँ, खा का मखरज आपको नजर आ रहा है फ्रॉम अपर पार्ट ऑफ द थ्रोट विच इज नियरेस्ट टू माउथ, जो बिल्कुल आपकी जबान के करीब है, अदना हलक से अदा होगा। तो ये आपके सामने जो है इससे आपको कन्फर्म हो गया। इसी तरह आप लेटर बाय लेटर सारे हरूफ देख सकते हैं। ठीक है,
हम यहाँ पे सारे कवर करेंगे इंशाअल्लाह, और जब हम यहाँ पे पूरे कर लें जो हुरूफ उनको आप बुक से देखें ताकि कंफर्मेशन हो जाए, सही है जी। अच्छा, उसके बाद जो चैप्टर इसके बाद है उसमें आपको मिसालें भी दी गई हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया गैन और खा, इन दोनों का मखरज डिस्कस किया ना अभी हमने, कि गैन और खा जो है उसका मखरज इब्तदाई हलक है, जो शुरू का हलक है, अदना हलक जो कि मुंह की जानिब होता है, और इसकी अदायगी में हवा का दबाव तालू की तरफ होता है, ये आपको उन्होंने प्रैक्टिकली भी बताया, और यहाँ पे आपके सामने पिक्चर भी है कि किधर से अदा होंगे। ये देखें जी, ये जो प्रेशर है ये आपका बिल्कुल जो हलक का ऊपर वाला हिस्सा है यहाँ से अदा होते हैं गैन और खौ। अब इसकी मिसालें, ये अहम है सैयद जी के, गैन जो है उसका मखरज की मिसाल है गफूरुन गफूरुन गफूरुन। अब जो गैन है आपने क्या करना है, आपको पता चल गया उसका मखरज क्या है यानी अपर थ्रोट, अब आपने ये मेक श्योर करना है कि गैन को आप उसके मकाम से अदा करते हुए इन मिसालों को अदा करें, गफूरुन गफ्फारुन गाफिरुन मुग़फ़ूना गज़बुन, ठीक है जी, इसी तरह खा खैरातुन खैरुन खबीरुन खियाना खियातुन, सही है जी। तो इस तरह से आपने प्रैक्टिस करनी है चैप्टर टू और थ्री को मिला के। अच्छा, अब जो अहम चीज है वो ये है कि मैं आपको इन हरूफ की जो है ना, अच्छा पहले जरा और मिसालें देख लेते हैं। अभी हम जाते हैं, आपने आइन और हा का भी मखरज देखा, वो क्या है, दरमियान वाला हलक, ठीक है। ये दोनों हरूफ हलक के दरमियानी हिस्से से अदा होते हैं, हा की अदायगी मुंह में, हा की अदायगी में मुंह ज्यादा खुलता है और हलक से बहुत हवा निकलती है, हा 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 मुंह खुलता है हवा ज्यादा निकलती है, इस तरह हा की आवाज मोटी और आइन की आवाज पतली होती है, हा आइन, सही है जी। हा वैसे हैं दोनों हरूफ बारीक ही, सही है जी, कि हा और आइन दोनों हरूफ बारीक हैं, मोटा नहीं है हा। अब आपने आइन की मिसालें, बहुत अहम, आइन हमारा बहुत कमजोर हर्फ है, हम एशियंस का आइन और हा ये नोट कर लें जी, ये दोनों सबसे कमजोर मखारिज हैं हमारे, आइन और हा सबसे कमजोर मखारिज हमारे आइन और हा, और इसके अलावा एक दो और भी वो भी मैं आपको इंशाल्लाह बता दूंगा। इस पे सबसे ज्यादा फोकस करना है, आइन आइन आदुन आलिमुन, सही है जी, इसी तरह अम्मा इमारतुन आसीरुन इल्मुन, हा हा इस पे भी हा, ये दोनों को जो है ना आपने बीच वाले हलक में रोकना है, आवाज को नीचे नहीं उतरने देना सीने में, इसमें गलती होती है कि हमारी आवाज नीचे चली जाती है तो वो हा और हमजा बन जाते हैं आइन और हा की जगह, हाजतुन हकीमुन हाकिमुन हलीमुन रैहानुन हा हा हा, ठीक है जी। इसी तरह आपने पढ़ लिया है हमजा और हा, इसका मखरज क्या है, हलक का आखिरी हिस्सा, आखिरी हिस्सा, ठीक है जी, इसको हम क्या कहते हैं, अक्सल हलक, हमजा और हा। अब आपने आवाज को बिल्कुल नीचे वाले हलक से लाना है, आवाज को सीने में उतरने दें, अब आपने इसको बीच हलक में नहीं रोकना, अब आप इस आवाज को सीने में उतरने दें, आल आना आ अंत शा आ जा आ जी आ, अब ये जो हमजा आ रहा है ना सबने, शा आ जा आ जी आ, हमजा की आवाज आपने हलक में बीच में रोकनी नहीं है, उतरने दे इसको सीने में, तब हमजा अदा होगा। अगर आपने इसको हलक में रोका तो शा आ वो आइन हो जाएगा, उसका माना कुछ नहीं है, ठीक है जी, शा आ हलक में उतरने दे इस आवाज को हमजा की। इसी तरह जो हा हा ये हा नहीं है, इसकी आवाज भी हलक में उतरती है, हाजिरुन मिनहुम माहिरुन हुआ इन्नहा, ठीक है जी, माहिरुन ये वही वर्ड है जो हमने हदीस मुबारक में देखा था, माहिरु बिल कुरानी, सही है जी, माहिरुन माहिरुन। तो ये इसकी मिसालें हैं, ये इसके मखारिज हैं, ठीक है जी। तो अब मैं आपको एक साथ में इनकी जो सिफात है, जो मैंने आपको कहा था कि आपको पता होना चाहिए
कि सिफात कौन सी हैं वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है, वो भी मैं आपको साथ साथ एक एक सिफत बताता जाता हूं। सही है, फाइनली वीडियो ऑन कर लीजिएगा। ओके, वीडियो ऑफ हो गई थी क्या? जी आ गई जी, हो गई जी, अभी आ रहा है। ठीक है, तो अब जो है मैं आप एक छोटा डाउट है। हाँ एक मिनट, मैं आपको अभी मौका देता हूँ सर, ठीक है। ओके अच्छा, तो अभी जो है मैं आपको मोटी मोटी सिफत बताते जाता हूँ जो अहम है, वो ये है कि हर्फ मोटा है या बारीक है। तो नोट कर लीजिए, गैन और खा दोनों मोटे हरूफ हैं, और मोटे को हम अरबी में बोलते हैं मुफ़ख़म। क्या बोलते हैं? मुफ़ख़म, तफ़ख़ीम से मोटा यानी मुख़फ़म, यानी खा और गैन मोटे हरूफ हैं दोनों। ये जो आइन और हा है ये बारीक हरूफ हैं, हा आइन, इनको मोटा नहीं करना, हा आइन बारीक हैं, और अरबी में बारीक को कहते हैं मुरक्कक। क्या कहते हैं? मुरक्कक, तरकीक से यानी बारीक। इसी तरह हमजा और हा भी दोनों बारीक हुरूफ हैं, और इनको अरबी में क्या कहते हैं? मुरक्कक। तो आपको पता चला हुरूफ हल्की छह हैं, उनमें दो मोटे हैं और चार बारीक हैं। जी जनाब, आपका सवाल। जी हमजा और हा पढ़े थे, हा, वो हा का मुझे जरा और एक बार जरा बोलना। हा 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 जो है ना, देखें आपने करना क्या है, मैं आपको समझाता हूँ। देखें, अगर आपको कोई भी मखरज कंफर्म करना हो ना, आप उस हर्फ को लिखें, ठीक है जी। ये जो हा, जो भी आपको मखरज लेना है ना, उसको आप लिखिए और उसको सुकून लगा दें, ठीक है, और उससे पहले एक हमजा लगाएं जबर के साथ, अब आप इसके मखरज पे पहुंचेंगे। सही सही है जी। अब आप इसको पढ़ें, आह आह, अब आपने इसको हलक में नहीं रोकना, इसको सीने में उतरने दें, आह सीने में उतरने दें इसको पूरा, आह आह इसकी आवाज को आपने रोकना नहीं है, क्योंकि नीचे वाला हालांकि इसको सीने में उतरने दे, आह आह, और ये जो हा है इसकी आवाज को आपने हलक में रोक लेना है, आह आह, इसको नीचे नहीं उतरने देना सीने में, और इसको नीचे सीने में उतरने देना, इसको दरमियान हलक में रोक ले, आह, और इसको सीने में उतरने दे, आह आह, हो गया जी? जी जी जी, अभी क्लियर है, ठीक है, जज़ाकअल्लाह खैर। अच्छा, अब आप इसकी प्रैक्टिस कैसे करेंगे? एक तो आपने, आपको जो मैंने बुक आपकी दिखाई है उससे आप मिसालों पे गौर करेंगे। जब आप कुरान पढ़ेंगे कल इंशाअल्लाह, तो आपके सामने ये छह हरूफ जब आएंगे, हरूफ हल्की, तो आपके जहन में ये होना चाहिए कि इनका सही मखरज क्या है और उससे आप अदा करें। उसके अलावा इनका मखरज कंफर्म करने के लिए, इनका मखरज कंफर्म करने के लिए मैं आपको एक एप्लीकेशन बता रहा हूं। सही है जी, आप सब ने ये डाउनलोड करनी है। आप अपने, आपके पास आईफोन है या सैमसंग है, एप्पल स्टोर है या जो भी प्ले स्टोर है, उस पर आप जाइए और लिखिए FG 2020। क्या लिखेंगे आप? FG 2020। और जब आप FG 2020 लिखेंगे तो आपके सामने बहुत सारी एप्लीकेशन आ जाएंगी, उसमें आपने डाउनलोड करनी है अलकायदा अन नूरानिया। सही जी, अलकायदा अन नूरानिया, जो नूरानी कायदा है जिससे हम बचपन में सीखते थे। सही है जी। अच्छा, जब आप इसको ऑन करेंगे ना, इस एप्लीकेशन को, कायदा नूरानिया को, तो आपके सामने जो पहला इसका दर्स है ना, वो आ जाएगा। और इसका पहला जो दर्स है वो कैसे आएगा? ठीक है जी, वो कैसे आएगा? इसमें दो आ रहा सर, कौन सा लेना? हाँ सर, ये एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आप जरा प्लीज स्क्रीन पे दिखा दीजिएगा कि इसकी आउटपुट किस तरह का है, क्योंकि अच्छा, इस तरह के दो आ रहे हैं। लाइट है। आ रहा सर, और एक और आ रहा, एक 89 MB का है लेकिन फर्स्ट वन। हाँ जी, आपको आपको मेरी स्क्रीन नजर आ रही है? कमला जरा मेरा जो स्पीकर वाला है इसको वो करना, पिन फ्री सर्विस है वो डाउनलोड करना सर। हाँ आप फ्री वाला करें तो भी चलेगा, क्योंकि हमें सिर्फ लेसन वन चाहिए जी। हाँ जी कमला, इसको ये जो मेरा माइक वाला है इसको पिन कर सकते हैं आप? जी सर, पहले आपको स्क्रीन शेयर करनी पड़ेगी, मैं कर देता हूँ। मैंने किया स्क्रीन शेयर, नहीं आ रही। नहीं अभी तक शेयर नहीं। अच्छा, एक सेकेंड।
come to download Calvary. ओके बिल्कुल ठीक है सर. हाँ जी, तो आपको नजर आए लेसन वन स्क्रीन पे आ रहा है आप सबकी जी. हाँ जी, तो अब आपने करना क्या है, आपको ये लेक्चर सामने रखना है, आपको मखारिज पता चल गए, सही है जी. आपने हा पे जाना है और हा पे आप क्लिक करेंगे तो सामने से शीट की आवाज आएगी. आपको आवाज भी आ रही है जी सर? बिल्कुल आ रही है. हाँ सही है. तो अब आपने जहन में ये रखना है कि हा का मखरज क्या है, बीच वाला हालत, और यहाँ पे आपने प्रेस करके उनको सुनना है और फिर उनके साथ प्रैक्टिस करनी है. हा आईन. सही है जी. आईन आईन आईन. खो आपने पढ़ा. खो खो गईन. हमजा और हमजा. अब्दुल्ला. तो आपने इससे जो है वो प्रैक्टिस करनी है मखारिज की, और इंशाल्लाह हम लोग कंटिन्यू करेंगे इन मखारिज को. अभी हमने, अब बात को समेटते हैं हम जी. हमने जो अब तक पढ़ा है उसमें हमने ये कहा हुरूफ़ लेजा जो है 28, उनमें 6 हलक से अदा होंगे, 4 होंठों से अदा होंगे और 18 जबान से अदा होंगे. ठीक है जी. जो हरूफ हलक वाले हैं वो 6 हैं, वो आज आपने पढ़ लिए जी. वो कौन कौन से हैं? खो गईन आईन हा हमजा और हा. और हलक के भी 3 हिस्से हैं, 2 ऊपर वाले हलक से अदा होते हैं गईन और खो, दरमियान वाले हलक से अदा होते हैं आईन और खो, आईन और हा, और नीचे वाला जो हलक है उससे अदा होते हैं हमजा और हा. ये हो गया हुरूफ अल हलकी. अब इंशाअल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो फ्राइडे की होगी हुरूफ शफतैन से शुरू करेंगे, यानी होठों से अदा होने वाले कौन से 4 हुरूफ हैं, एक एक करके देखेंगे उनका मखरज क्या है, और फिर आप प्रैक्टिस का पैटर्न इसी तरह रखेंगे जिस तरह मैंने आपको समझाया. 3 चीजें. नंबर 1, आप कायदा नूरानिया जो मैंने आपको एप्लीकेशन बताई इससे प्रैक्टिस करेंगे. मखरज आपके सामने होना चाहिए, ये व्हाइट बोर्ड की पिक्चर भी इंशाअल्लाह आपको भेज दी जाएगी, आपकी बुक भी आपके सामने है. फिर आप उनको सुनेंगे और आप देखेंगे मखरज क्या और प्रैक्टिस करेंगे. 1. दूसरा, आपने प्रैक्टिस करनी है जो आपके चैप्टर में आपकी बुक में मिसालें दी गई हैं उनकी, सही है. तीसरा, सबसे अहम, जब आप ये कर लेंगे तो जब आप डेली कुरान पढ़ेंगे तो जो हुरूफ के मखारिज आप पढ़ चुके हैं उन पर फोकस करेंगे, उन पर फोकस करेंगे और कोशिश करेंगे कि उनके मखारिज से उनको अदा करें. ये सबसे अहम चीज है जनाब. आप देखेंगे इंशाअल्लाह थोड़े दिन बाद आपको कुरान की जो तिलावत है वो अलग ही लगना शुरू हो जाएगी, और यही हमारा ऑब्जेक्टिव है कि जब आपको ये फील होना शुरू हो जाए कि मखारिज अदा हो रहे हैं, वही हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है जी. जनाब किसी साथी का कोई सवाल इन 6 हुरूफ से? मेरा ये सवाल है, ये बारीक हुरूफ को आपने जो लिखा है ना, मरफक लिखा है, क्या लिखा है उर्दू में? मुरफक. हाँ जी, मुरफक यानी तरकीब से. हाँ जी, मुरफक बारीक. यस करेक्ट. ऊपर क्या लिखा है? मुफखम, मोटा, तफखीम से मुफखम. हाँ जी सही है. स्लाइड नंबर 5 से लीजिए तो मैं स्नैपशॉट ले लेता हूँ जी. हाँ जी, और किसी साथी का कोई सवाल है? सर, गाइन से मिलता जुलता कोई हुरूफुल हिजा में कोई हर्फ नहीं है, अगर उसको हम मुंह से अदा करें तो वो बेमाना हो जाएगा वर्ड? हाँ जी, वो माना ही नहीं रहेगा क्योंकि गाइन नहीं आया ना. वो सही है, वो अरबी की साउंड ही नहीं होगी अगर हम उसको अदा ना करें तो. सही है. जैसे अक्सर ये देखा गया है कि लोग जो है ना इस हर्फ को, जो हमारे उर्दू हिंदी में वर्ड है ना गाफ, उसकी तरफ ले जाते हैं. सही है, काफ के बाद गाफ आता है ना, घर जैसे होता है हमारा घर, घर घर गाफ से आता है ना, घर बोलते हैं ना हम घर. जी सर. तो वो घर जो गाफ की साउंड है वो तो अरबी में है ही नहीं, तो अगर गाइन को उस तरफ ले जाएंगे तो बेमाना हो जाएगा वो लफ्ज. वाजे गाइन. सर एक मिसाल, जस्ट मैं ये करना चाहता हूँ मुखरज है. अब हम उर्दू में घर बोलते हैं, अगर गाइन का मुखरज करना है उर्दू से, अगर मैं जस्ट इसके लिए अपना मुखरज करके ले,
घर को अगर गाइन इस्तेमाल करें तो घर होएगा ना मुखरज आज बिल्कुल करेक्ट यस करेक्ट बिल्कुल मुखरज सही हो रहा है ना मेरा मैं जस्ट ये प्रैक्टिकल में समझ ला सही है बिल्कुल गाइन घर घर करेक्ट करेक्ट घर हाँ जी वो शुक्रिया सर जज़ाकअल्लाह खैर अरबी का वर्ड भी बन गया एक फेल बन गया होगा हाँ अच्छा ठीक है जी सर ये स्लाइड आप व्हाट्सएप में शेयर कर देना सर जी अभी इंशाल्लाह आपको ये शेयर कर दी जाएंगी शुक्रिया जज़ाकअल्लाह खैर व जज़ाकुमुल्लाहु खैरन वल्लाहु आलम बुक आपने शेयर की एक सवाल सर एक जनरल इंफॉर्मेशन मुझे मिली नहीं जी क्या आपको बुक हाँ दोबारा कामरान एक बार दोबारा फॉरवर्ड कर देंगे हम ये बुक ग्रुप में हमारे तीनों ग्रुप्स में बिल्कुल सर मुझ सर एक सवाल था जस्ट आज के सबक से हट के अभी जो इंडिया पाकिस्तान के लिए आप लास्ट टाइम क्लास में बोले थे ग्रुप बनाने वाले हैं मुल्क ग्रुप बनाए हैं नहीं सर अभी जी जी बना दिए वो ग्रुप की क्लासेस हो चुकी है आज हमारी उसकी पहली क्लास इस क्लास से पहले ही हो गई इंडियन जो इंडियन इंडिया के हमारे माशाल्लाह दो ग्रुप्स हैं उन दोनों की क्लासेस अलग अलग आज से पहले अलग अलग हो चुके हैं और यहाँ पे जो मिडिल ईस्ट के है ना सर सब एक ग्रुप में ही अलग अलग हैं सर कुछ इसमें है कुछ अलग है अलग है जी अस्सलाम वालेकुम सर वालेकुम अस्सलाम सर मेरा एक क्वेश्चन है कि जो किसी का नंबर जो है वो पाकिस्तान का नंबर यूज कर रहा है इंडिया का नंबर तो आप लोगों ने उसको डिफाइन किया है कि जो ऐसा ना हो कि वो इधर का नंबर यूज कर रहा हो और वो अभी इंडिया में हो या पाकिस्तान हाँ, इसी, में हो इसीलिए हमने जो है जब रजिस्ट्रेशन ली थी ना हमने कंट्री ऑफ रेजिडेंस अलग से पूछी थी कि वो रहते किधर है जी, तो जी, हमने जो ग्रुप्स बनाए ना हमने जो ग्रुप्स बनाए वो उस हिसाब से बनाए कि वो अभी कहाँ रह रहा है नंबर इररिस्पेक्टिव ऑफ नंबर सर वो एक जवाब एक सवाल सर मुझे और ये पूछना है कि कुछ लोग अभी पाकिस्तान से और रजिस्टर्ड होना चाहते हैं तो क्या सर वो अभी रनिंग क्लास में रजिस्टर्ड हो सकते हैं आपसे आपके बिल्कुल हो सकते हैं हाँ उनके लिए मशवरा ये कि अगर ऐसा है तो सर आप मुझे लिंक भेज दीजिए ताकि मैं उनको फॉरवर्ड कर दूं वो देखें उसमें मैं ये प्रेफर करूंगा कि वो जो है ना जो पाकिस्तान वाला सेशन है जो अभी हमारे इंशाल्लाह 6 सेशन है उसमें 3 जो हैं वो अभी हमारे साथ हैं इस ग्रुप में बाकी जो 3 है उसमें 2 इंडिया वाले हैं 1 पाकिस्तान वाला है तो 2 इंडिया वाले तो ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं पाकिस्तान वाला भी स्टार्ट नहीं हुआ क्योंकि कराची में कुछ पिछले तो बारिश वगैरह ज्यादा हुई थी तो इंशाल्लाह फ्राइडे से स्टार्ट हो जाएगा तो मेरा मशवरा ये जो पाकिस्तान वाले साथी हैं वो उस सेशन को ज्वाइन कर लें जो पाकिस्तान वाला है उसका रीजन ये है कि अभी वहां पे बहुत लेट हो गया जैसे यहाँ 225 है तो वो तो 1:15 हो रहा है तो वो कंटिन्यूटी नहीं हो पाएगी उनकी समझ रहे हैं सर काइंडली वो लिंक अगर आप लोग दोबारा शेयर कर दें ग्रुप में ताकि फिर मैं जो है पाकिस्तान उसको ग्रुप में भेज दूं ठीक है मैं शेयर कर दूंगा दोबारा जी ओके इंशाल्लाह हम रजिस्ट्रेशन में शेयर कर लेंगे जज़ाकअल्लाह खैर वल्लाहु आलम सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام جزاک اللہ خیر جزاک اللہ خیر